students, and today we are starting with your Gulmohar textbook, class 3rd, chapter 5. The name of the chapter is The Golden Bird. So let's start the chapter now. There was once a king who had a golden bird in a golden cage. अब एक राजा था, उसके पास एक गोल्डन बर्ड थी और उस बर्ड को रखने के लिए एक गोल्डन केज भी था. केज मतलब पिंजरा भी था. Every day someone in the palace gave her food and water and groomed her fine yellow feathers, and each day the bird sang for the king. अब महल में से, पैलेस में से कोई भी एक जना डेली उसको खाना दे देता था, पानी दे देता था और उसके जो फेदर्स थे उसको अच्छे से नीट एंड क्लीन तरीके से साफ़ भी कर देता था. और बदले में बर्ड डेली किंग के लिए गाना गाती थी. बट एज टाइम पास्ड द किंग बिगैन टू फील सॉरी फॉर द बर्ड. अब जैसे जैसे टाइम निकलता गया उस किंग को उस बर्ड के लिए बहुत बुरा लगता था. वो राजा उस बर्ड को देखकर बहुत दुखी होता था. दुखी क्यों होता था? इट्स नॉट राइट, ही थॉट, टू होल्ड अ बर्ड इन अ केज, सो ही टोल्ड हिज मैन टू सेट हर फ्री. उसका मानना था कि ये सही बात नहीं है कि हम किसी बर्ड को ऐसे पिंजरे में कैद कर रखते हैं, पकड़ कर रखते हैं. तो उसने ऑर्डर दे दिया कि मेरी इस बर्ड को तुम खुला छोड़ दो. द मैन took the cage deep into the forest, set it down, opened the door and went away. अब जैसे राजा ने बोला कि मेरी बर्ड को जाने दो, तो उसके जो सोल्जर्स थे वो उस पिंजरे को लेकर एक बहुत घने जंगल के अंदर चले गए और जंगल में जाकर उन्होंने उस पिंजरे का गेट खोला और वहीं पर उस केज को रखकर आ गए. क्यों रख कर आ गए? उनको लगा थोड़ी देर में ये बर्ड वहाँ से उड़ जाएंगी. द मैन टुक द केज डीप इनटू द फॉरेस्ट. इसी वजह से वो उसको फॉरेस्ट के अंदर लेकर गए थे ताकि ऑटोमेटिकली वो बर्ड वहाँ से बाहर उड़ जाएगी. द गोल्डन बर्ड हॉप्ड आउट. शी लुक्ड अराउंड हर. शी वॉज हंग्री. अब जो बर्ड थी, गोल्डन बर्ड, वो हॉप कर मतलब कूद कर पिंजरे से बाहर आई. उसने आसपास देखा, वो बहुत भूखी थी, हंग्री थी वो. आफ्टर अ वाइल शी सॉ अ मंकी स्विंगिंग फ्रॉम अ ट्री. स्विंगिंग का मतलब होता है पकड़कर झूलना. उसने एक मंकी को देखा जो कि एक पेड़ की ब्रांच पकड़कर उस पर झूल रहा था. हेलो देयर, सेड द मंकी, हु आर यू. अब मंकी ने इसको हेलो बोला और इससे पूछा कि तुम कौन हो. द बर्ड टॉस्ड हर हेड एंड सेड, आई एम द गोल्डन बर्ड. अब बर्ड ने बड़े कॉन्फिडेंस के साथ बोला कि मैं एक गोल्डन बर्ड हूँ. उसको बड़ा कॉन्फिडेंस, प्राउड था इस चीज़ पर कि वो गोल्डन बर्ड है. आई कैन सी यू आर न्यू टू द फॉरेस्ट, सेड द मंकी. डू यू वॉन्ट टू सी द बेस्ट प्लेसेस टू फीड. अब मंकी ने उसको बोला कि तुम्हें देखकर ऐसा लगता है तुम इस जंगल में नई हो. क्या तुम्हें वो सारी अच्छी अच्छी जगह देखनी है जहाँ पर बहुत अच्छा अच्छा खाना मिलता है. What can a monkey teach me? replied the bird. And you have such a funny face. Have you seen my beautiful beak? she added. अब उसने क्या करा कि मंकी तो उसको हेल्प ऑफर कर रहा था, उसने मंकी का मजाक बना दिया. उसने बोला कि एक मंकी मुझे क्या सिखा सकता है, तुम्हारा तो फेस भी इतना फ़नी है और तुमने क्या मेरी सुंदर सी बीक नहीं देखी. बीक होती है उसकी चोंच. उसने ऐसा उसको बोला. डू एज यू लाइक, सेड द मंकी एज ही स्वंग ऑफ इनटू द ट्रीज. अब मंकी को ये बात अच्छी तो नहीं लगी तो उसने बर्ड को बोला, तुम्हारी जो मर्जी हो तुम वो करो. और वो ब्रांचेस के ऊपर से कूदता हुआ वहाँ से चला गया. सम टाइम लेटर द गोल्डन बर्ड heard a hissing noise in the grass and saw a snake. मंकी के जाने के कुछ टाइम बाद गोल्डन बर्ड ने एक हिसिंग नॉइज़ सुनी. हिसिंग नॉइज़ होती है स्नेक की. तो उसने नीचे देखा,
नीचे ग्रास थी जंगल में। तो उस ग्रास के अंदर उसने एक स्नेक को देखा। स्नेक मतलब सांप को देखा। वेल हेलो हिस्ड द स्नेक, हु आर यू। अब स्नेक ने भी इसको हेलो बोला और फिर इससे पूछा कि तुम कौन हो। आई एम द गोल्डन बर्ड, रिप्लाइड द बर्ड। बर्ड ने वापस से इसको भी अपना इंट्रोडक्शन दिया कि मैं एक गोल्डन बर्ड हूँ। कम लेट मी शो यू द फॉरेस्ट, सेड द स्नेक। स्नेक ने इसको फिर से हेल्प ऑफर करी कि चलो मैं तुम्हें पूरा जंगल दिखा देती हूँ। नो, सेड द बर्ड, वॉट कैन अ स्नेक टीच मी एंड यू हैव अ हिसिंग वॉइस, डू यू नो आई सिंग ब्यूटिफुली। अब इसने उस स्नेक ने जो उसको हेल्प ऑफर करी, इसने उस हेल्प के लिए भी मना कर दिया कि एक स्नेक मुझे क्या सिखा सकता है, और तुम्हारी आवाज़ देखी है तुमने, तुम्हारी तो हिसिंग वॉइस है और मेरी इतनी सुंदर वॉइस है, मैं जब गाती हूँ तो बहुत अच्छे से गाती हूँ। इसने ऐसे उसको बोला। वेरी वेल हिस्ड द स्नेक एंड ही स्लिथर्ड अवे। स्लिथर्ड अवे का मतलब वहाँ से धीरे से वो चली गई। अब जब स्नेक चलते हैं ना तो वो स्ट्रेट नहीं चलते, वो थोड़े से कर्व्ड में होकर चलते हैं। तो उसी तरीके से ये जो स्नेक थी ये भी वहाँ से चली गई। जस्ट देन समथिंग मूव्ड इन द ट्री इन फ्रंट ऑफ द बर्ड। शी लुक्ड अप एंड सॉ अ कैमेलियन। ही वॉज द सेम कलर एज द ट्री ट्रंक। अब अगर आपको ध्यान हो तो कैमेलियन एक ऐसा एनिमल होता है, लिजर्ड जैसा ही दिखता है, लेकिन ये जिस भी कलर पर बैठता है ना, अपना कलर ये चेंज कर सकता है। तो इसको एक ट्री के ऊपर से एक ऐसा ही कैमेलियन दिखा जो कि बिल्कुल ट्री के ट्रंक के जैसा ही था। यू मस्ट बी द गोल्डन बर्ड, व्हेन आई एम इन अ डेंजर आई डू समथिंग वंडरफुल, लेट मी शो यू, सेड द कैमेलियन। अब ये जो कैमेलियन था ये गोल्डन बर्ड को जानता था, तो उसने उससे नहीं पूछा कि तुम कौन हो, उसने खुद ही बता दिया कि तुम गोल्डन बर्ड हो ना। जब भी मैं डेंजर में होता हूँ ना तो मैं बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें करता हूँ, मैं तुम्हें बताता हूँ कि मैं क्या क्या कर सकता हूँ, ऐसा कैमेलियन ने ऑफ़र करा। लेकिन हमारी बर्ड ने तो इसको भी मना कर दिया। नो थैंक्स, रिप्लाइड द बर्ड, वॉट कुड अ लिजर्ड लाइक यू टीच मी, डोंट यू विश यू हैड गोल्डन फेदर्स लाइक मी। बर्ड ने इसको भी मना करते हुए क्या बोला कि एक लिजर्ड जैसा दिखने वाला मुझे क्या सिखा सकता है, और तुम्हारी इच्छा नहीं होती है मेरे जैसे गोल्डन फेदर्स तुम्हारे भी हों, तुम्हें अच्छा नहीं लगता ये फेदर्स देख के। वेल आई ट्राइड टू हेल्प यू, मटर्ड द कैमेलियन एंड डार्टेड अवे। अब जो कैमेलियन था उसने बहुत धीरे सी आवाज़ में बोला, मैं तो तुम्हारी मदद करना चाहता था, और फिर वहाँ से धीरे से वो भी चला गया जैसे बाकी मंकी और स्नेक वहाँ से गए थे। सडनली द गोल्डन बर्ड सॉ अ लार्ज ईगल अबव द फॉरेस्ट। अब जैसे ही हमारा कैमेलियन गया, उस गोल्डन बर्ड ने देखा कि फॉरेस्ट के ऊपर एक बहुत बड़ा ईगल है। द अदर एनिमल्स टू स्पॉटेड द ईगल। सारे एनिमल्स ने उस ईगल को देख लिया। द मंकी हिड अमंग द लीव्स ऑफ द ट्रीज। मंकी ने क्या करा, ट्रीज़ की ब्रांचेस के अंदर अपने आप को छुपा लिया। द स्नेक स्लिड इनटू द डीपेस्ट पार्ट ऑफ द ग्राउंड। स्नेक ने ज़मीन के अंदर जो उसने होल कर रखा था वो उसमें छुप गया। द कैमेलियन ऑल्सो स्टेड क्वाइट स्टिल। अब कैमेलियन तो अपना कलर चेंज कर सकता है जिस चीज़ पर भी बैठता है, तो वो जहाँ पर भी था वो चुप होकर बिल्कुल वहीं शांति से बैठा रहा। नो वन कुड सी हिम। कोई भी उस कैमेलियन को नहीं देख पा रहा था वहाँ पर। द गोल्डन बर्ड वॉज स्केयर्ड ऑफ द ईगल एंड वॉन्टेड टू फ्लाई अवे फास्ट। अब गोल्डन बर्ड उस ईगल को देखकर बहुत डर गई और वो जल्दी से वहाँ से बहुत दूर बहुत फास्ट उड़ जाना चाहती थी। शी फ्लैप्ड हर विंग्स बट दे वर वीक। उसने अपने पंख को ऐसे फ्लाई करने की भी कोशिश करी, लेकिन वो बहुत वीक थी। शी हैड नेवर यूज्ड देम इन द किंग्स पैलेस एंड नाउ शी कुड नॉट फ्लाई। उसने अपने विंग्स को कभी यूज़ ही नहीं करा था,
यूज़ क्यों नहीं करा था? क्योंकि किंग के पैलेस में तो उसका गाने गाने का काम था, उसको अपने विंग्स तो यूज़ करने की कभी ज़रूरत ही नहीं पड़ी, तो उसको फ्लाई करना भी नहीं आया ठीक तरीके से। प्लीज़ हेल्प मी समवन, शी क्राइड। फिर वो जब उसने देख लिया कि वो खुद से फ्लाई भी नहीं कर पा रही है, फिर उसने मदद मांगी कि कोई मेरी मदद कर दो। At that movement, the golden bird felt something like a rope pulling her into some bushes. अब जैसे ही उस गोल्डन बर्ड ने हेल्प मांगी तो उसको एक रस्सी जैसी फीलिंग आई कि कोई रस्सी है जो उसको पकड़ के ब्रांचेस के अंदर खींच रही है। It was the snake. Then a long hairy arm lifted her up into a tree. It was the monkey. स्नेक ने क्या करा? उसको पकड़कर अपने पास बुशेस में छुपाना चाहती थी। मंकी ने भी उसको पकड़कर ऊपर ट्री पर छुपाना चाहता था। दोनों उसकी हेल्प करने के लिए आ गए थे। Don't move, whispered the chameleon and pushed her into the center of a large yellow flower. अब वो गोल्डन कलर की थी, इस वजह से कैमिलियन ने उसको एक येलो कलर के फ्लावर के आगे पुश करा और बोला, अब तुम हिलना मत यहाँ से। द ईगल वोंट सी यू देयर, ईगल तुम्हें नहीं देख पाएगा। द गोल्डन बर्ड वॉज जस्ट द कलर ऑफ द फ्लावर, गोल्डन बर्ड बिल्कुल उस फ्लावर के कलर की थी, इसीलिए कैमिलियन ने बोला कि तुम यहीं पर खड़ी रहना, हिलना मत, तो ईगल तुमको नहीं देख पाएगा। द ईगल डिड नॉट सी हर एंड फ्लू स्ट्रेट पास्ट हर, ईगल ने उसे सच में नहीं देखा और उसके साइड से उड़कर आगे निकल गया। हाउ कैन आई थैंक यू ऑल, एक्सक्लेम्ड द बर्ड, यू सेव्ड माई लाइफ। ईगल के जाने के बाद उस बर्ड ने बाकी एनिमल से बोला, मैं तुम्हें थैंक यू कैसे बोलूँ, तुमने तो आज मेरी लाइफ बचा दी है। यू कैन सिंग फॉर अस, रिप्लाइड द एनिमल्स काइंडली। सारे एनिमल्स ने उसको बोला कि तुम हमारे लिए गाना गा सकती हो अगर तुम्हें इतना ही थैंक यू फील हो रहा है तो। फ्रॉम देन ऑन द मंकी, द स्नेक एंड द कैमिलियन लुक्ड आफ्टर द गोल्डन बर्ड एंड शी sang her beautiful song for them every day. उस दिन के बाद से मंकी, स्नेक और कैमिलियन हमेशा उस गोल्डन बर्ड का ध्यान रखते थे एंड बदले में बर्ड उनके लिए डेली बहुत अच्छे अच्छे सॉन्ग्स गाती रहती थी। So this was all about your chapter. I hope you understood. Thank you so much.